अगर आप भी सर्दी और खांसी से परेशान हैं, सीने में जकड़न है, तो आप इस तरीके से जो मैं बता रही हूँ अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो बहुत जल्दी सर्दी, खांसी और सीने का जकड़न ख़त्म हो जाएगा। अजवाइन लेना है, लगभग 1 चम्मच है, थोड़ा सा कम 1 चम्मच अजवाइन है। तो इसको पानी में डालूंगी और इसके साथ साथ ये मैं झंडू बाम ली हूँ। अगर आपके पास झंडू बाम नहीं है तो आप विक्स भी यूज कर सकते हैं। मैं झंडू बाम डाल रही हूँ। इससे जो है, जो सीने में दर्द रहता है, खांसते खांसते दर्द रहता है या फिर सीने में जकड़न रहता है तो ख़त्म हो जाता है। खांसते खांसते सिर भी दर्द होने लगता है, सीने में दर्द, पेट में दर्द भी होने लगता है। तो अगर आप झंडू बाम डालेंगे तो दर्द से राहत मिलेगा। और अगर बच्चा अच्छे से सांस नहीं ले पा रहा है तो सांस भी बहुत ही आसानी से ले पाएंगे। लेकिन अभी इसे डालना नहीं है। ढक देती हूँ ताकि जल्दी से उबाल आ जाए। तो ये देखिए उबाल पानी में आने लगा है। गैस को बंद कर दूंगी। इस तरीके से एक लोटे में डाल देती हूँ और झंडू बाम भी डाल दूंगी। उम्मीद करती हूँ मेरा वीडियो ज़रूर आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।